हाय गाइस, वेलकम टू टेक्नोलॉजिकल टॉक्स। आज हम लोग करने वाले हैं जियो फ़ोन का अनबॉक्सिंग। ये है वो जियो फ़ोन का बॉक्स जिसके साइड में लिखा हुआ है आप इसको टीवी से भी कनेक्ट कर सकते हैं। और इसके खुलते ही आप ऊपर में एक ब्लैक कलर का जियो फ़ोन देखने पाइएगा। इसके साथ आपको और भी एक्सेसरीज मिल जाते हैं, जैसे एक है चार्जर माइक्रो यूएसबी कनेक्टर के साथ जिसका आउटपुट रेटिंग है 5 वोल्ट 700 मिली एम्पियर। और इसके साथ है एक बड़ी सी 2000 mAh की बैटरी। बड़ी इसीलिए क्योंकि ये आपको फ़ोन को अच्छी खासी ताकत दे देगी। यहाँ बस आपको इतना ही मिलता है। अगर हम इस फ़ोन का बैक कवर हटाएंगे तो आप एक देख नहीं पाइएगा सिम कार्ड जो पंचिंग है, और एक SD कार्ड का स्लॉट जिसमें आप 128 GB तक लगा सकते हैं। तो चलिए अब फ़ोन को बूट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, फ़ोन जब तक बूट हो रहा है तब तक हम फ़ोन का फिजिकल ओवरव्यू देखते हैं। आपको सामने तरफ मिलता है 2.4 इंचेस के QVGA स्क्रीन, और आपको मिलता है 1 2 3 4 5 6 7 8 वाला कीपैड। और इसमें आपको सामने की तरफ मिलता है 0.2 मेगापिक्सल का कैमरा, और बैक में है 3 मेगापिक्सल का कैमरा, और साथ में है एक लाउड स्पीकर। और इसके नीचे तरफ है 3.5 mm का जैक और एक माइक्रो यूएसबी कनेक्टर, और ऊपर की तरफ मिल जाता है आपको एक फ्लैश लाइट। बस दोस्तों, इतना ही है इस फ़ोन के ओवरव्यू। फ़ोन को बूट करते ही ऊपर में लिखा रहेगा पावर्ड बाय iOS, जो एक अलग तरह का OS है जो आपको एंड्रॉयड वाली फीलिंग देती है। चाहे ये फ़ोन 1500 रुपये का हो, पर दोस्तों इसमें आपको अच्छी खासी फीचर्स मिल जाती है। जैसे इसमें आपको बहुत सारी जियो की ऐप मिल जाती है। अगर आप इसके सेटिंग्स में जाइएगा तो आप देखने पाइएगा वाईफाई का, ब्लूटूथ का, NFC का, GPS का सपोर्ट। आपको यहाँ पे एक ही चीज़ का कमी महसूस होगी, जो है हॉटस्पॉट। इसके अलावा आपको ऑप्शन मिलता है जियो मनी ऐप का, आप इससे वीडियो कॉल भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ऑप्शन मिलता है SOS का। अगर आप इसके 5 नंबर वाले बटन को थोड़ी देर दबा के रखेंगे तो आप पहुंच जाएंगे अपने फेवरेट कॉन्टेक्ट्स पे। इस फ़ोन में बताने के लिए तो बहुत कुछ है, पर आज के लिए इतना ही। थैंक यू गाइस।